हर हर महादेव दोस्तों, मेरे पीछे जो आप मंदिर देख रहे हो ये हमारे बनारस के श्री बटुक भैरव जी का मंदिर है जो कि रथ यात्रा रोड पर है। तो चलिए बिना किसी देरी के दर्शन करते हैं। मृदंग कट कट गा कट दी कट नाद धरेन्द्र हद्राह दी कट वी कट दो कट फट फरंगट फेर फरे ददड़ै नग दोम दा कट दी कट